सब्सक्राइब करें मेडिकल गुरुजी चैनल को और साथ ही दबाए बेल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। स्वागत है दोस्तों आपका मेडिकल गुरुजी के एक फ्रेश एपिसोड में। मेरा नाम है नीरव एंड ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे सस्ते एंड रीयूजेबल वेंटिलेटर के बारे में। तो आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। दोस्तों वेंटिलेटर एक बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल इक्विपमेंट है। क्रिटिकल के अलावा उसकी प्राइस बहुत ज्यादा है, उसका रनिंग कॉस्ट ज्यादा है, प्लस उसे ऑपरेट करने के लिए ट्रेन स्टाफ चाहिए। अब अगर आप सोचते हो कि नहीं मुझे घर पे ही वेंटिलेटर खरीद लेना है, तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि उसकी कॉस्ट अगर आप मान लीजिए सेकंड हैंड वेंटिलेटर लेने जाते हो तो भी आपको 3 लाख के आसपास गिरेगा। अगर आप सिंगल ड्रिवन गैस वेंटिलेटर लोगे तो भी आपको 3-4 लाख, एंड अगर आप एडवांस वेंटिलेटर लेते हो तो उसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा हो जाती है। तो उस केस में दोस्तों यहाँ पे लोग जो है वो वेंटिलेटर को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और उससे कंपलसरी पेशेंट को हॉस्पिटल में रखना पड़ता है। अब यहाँ पे मैं एक सिंपल एग्जांपल आपको दूंगा। मान लीजिए कोई ब्रेनडेड पेशेंट है, उससे हॉस्पिटल में 1 महीना 2 महीना या उससे भी ज्यादा समय तक रखना पड़ सकता है। हॉस्पिटल का बिल बहुत ज्यादा हो जाता है, लोगों को अपना घर बेचना पड़ता है, गाड़ी बेचनी पड़ती है, सारा सेविंग्स खत्म हो जाता है, फिर भी हॉस्पिटल का बिल वो पे नहीं कर पाता है, क्योंकि वेंटिलेटर की रनिंग कॉस्ट ही इतनी ज्यादा है। अगर आप सोचते हो खरीदना, मान लीजिए आपने खरीद लिया, 5 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए, लेकिन उसके बाद आपको ऑक्सीजन सिलेंडर्स कनेक्ट करने पड़ेंगे, जिसकी भी कॉस्ट है, जिसकी भी हर रोज की कॉस्ट आपको 2-3 हजार के आसपास आएगी। तो यहाँ पे वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए लोग पेशेंट को हमेशा हॉस्पिटल में रखते हैं। लेकिन यहाँ पे आज एक होप है हमारे पास, एक वेंटिलेटर है जिसकी कॉस्ट सिर्फ और सिर्फ 15,000 रुपए है, जिसमें कोई भी ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं लगता है। एंड यहाँ पे खुशी की बात यह है कि ये इंडिया में ही इन्वेंट हुआ है। एक डॉक्टर एंड एक रोबोटिक इंजीनियर ने मिलकर ये वेंटिलेटर को डिजाइन किया है, एंड उनका ये कहना है कि ये बहुत ही एडवांस्ड होगा। उन्होंने कुछ फीचर्स भी रिवील किए थे, मैं वही सारे फीचर्स आपको यहाँ पे बताऊंगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये वेंटिलेटर कैसे काम करता है, इसके एडवांटेजेस क्या है, एंड कुछ डिसएडवांटेजेस जो मुझे लगते हैं पर्सनली कि जो होंगे वो मैं आपसे शेयर करूंगा। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो 15,000 रुपए का वेंटिलेटर है वो कैसे काम करता है। दोस्तों यहाँ पे ये जो वेंटिलेटर है वो बनाया है एक रोबोटिक इंजीनियर ने। तो यहाँ पे सारी चीजें छोटी छोटी होगी। यहाँ पे ये वेंटिलेटर की जो साइज है, इसे आप पॉकेट में भी रख सकते हो। ये एक सीडी, हमारे पास पोर्टेबल सीडी म्यूजिक प्लेयर आते थे, उस तरह की साइज, उससे भी छोटी साइज का है ये, उसे आप पॉकेट में भी रख सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो छोटा सा वेंटिलेटर है, अब उसके अंदर प्रेशर सेंसर लगा हुआ है जो 1 मिनट में 1000 बार एयरवे का प्रेशर मेजर करेगा। 1 मिनट में 1000 बार। तो आप सोचिए, अब वही जो उसके रीडिंग्स आएगी वो कंट्रोल यूनिट में जाएगी। कंट्रोल यूनिट में जाएगी, उसे पता चलेगा कि कौन सा फेज है, इनहेलेशन है या एक्सहेलेशन है। अगर इनहेलेशन है, इसका ये मतलब है कि पेशेंट सांस ले रहा है, तो वो प्रेशर ट्रिगर करेगा। अच्छे प्रेशर से एक सेट वॉल्यूम से एयर जो है वो अंदर जाएगी। उसे अगर पता चलता है कि एक्सहेलेशन फेज है तो वो कुछ नहीं करेगा, प्रॉपरली एयर को बाहर जाने देगा। जब वो सिंक करेगा कि नहीं ये इनहेलेशन फेज है, फिर से वो प्रेशर ट्रिगर करेगा, फिर से वॉल्यूम जो है पेशेंट के अंदर जाएगा। लेकिन यहाँ पे कोई भी ऑक्सीजन सप्लाई नहीं कनेक्ट किया जाएगा। एटमॉस्फेरिक गैसेस जो है, जिसके अंदर 21% ऑक्सीजन होता है, 78% के आसपास नाइट्रोजन होता है, वही ट्रिगर होके पेशेंट के अंदर जाएगा। तो यहाँ पे टेक्निकली ये है कि यहाँ पे आपको कोई भी सेटिंग नहीं करना है, मशीन अपने आप सारी चीज करेगा, अपने आप पेशेंट का डेटा सिंक करेगा, अपने आप ही कंट्रोल करेगा। तो सिर्फ आपको उसे लगा लेना है, टर्न ऑन करना है और खत्म। यही अगर आप एक नॉर्मल कन्वेक्शनल जो हम यूज करते हैं हॉस्पिटल में, वो वेंटिलेटर से आप कंपेयर करो, तो यहां पे अगर उससे आप कंपेयर करोगे तो आपको ऑक्सीजन सप्लाई लगाना पड़ेगा, एक ट्रेन स्टाफ चाहिए होगा, बहुत सारे सेटिंग्स करने पड़ेगी। उसके अलावा भी रनिंग कॉस्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे ये जो वेंटिलेटर है, उन्होंने कुछ पेशेंट्स पे टेस्ट भी किया था और उनकी कंडीशन में कोई भी अनस्टेबल चेंजेस नहीं आए थे, कोई भी अनवांटेड इवेंट्स उनमें नहीं हुए थे। तो यहाँ पे रिजल्ट अच्छा था। लेकिन यहाँ पे दोस्तों ये जो वेंटिलेटर है वो अभी FDA अप्रूवल में रुका हुआ है। जैसे उसे FDA अप्रूवल मिलेगा वो मार्केट में बिकना स्टार्ट हो जाएगा, और वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो हर महीने 50,000 वेंटिलेटर्स को बेचेंगे।
अब यहाँ पे चीज ये है कि फिर अगर मुझे कंट्रोल करना है, उसके पैरामीटर्स को देखना है, तो मैं कहाँ पे देख पाऊंगा? कमॉन दोस्तों, ये जो एरा है वो है मोबाइल फोन का। आप इसे एक मोबाइल एप्लीकेशन से कंट्रोल कर पाओगे, सारा डेटा जो होगा वो मोबाइल एप्लीकेशन में दिखेगा। प्लस अगर कोई ऐसा चेंज आता है जो नहीं आना चाहिए, तो वहां से रिपोर्ट जो है वो डायरेक्टली जाएगा डॉक्टर को, उनको पता चलेगा। एंड अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम होगा वेंटिलेटर के अंदर, तो भी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी या एप्लीकेशन में आप देख पाओगे। एंड इससे इश्यू को रिमोट कनेक्शन से लेके ये जो कंपनी है वो सॉल्व कर पाएगी, ये उनका दावा है। अब वो करते हैं कि नहीं, वो तो एक बार प्रोडक्ट लॉन्च होते ही, यूज होते ही, तब हमें पता चलेगा कि ऐसा कुछ हो रहा है या नहीं, कोई प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं। लेकिन अभी वो लोग ऐसा क्लेम कर रहे हैं कि ये उसे रिमोट पे भी लेके ये चीज चेक कर सकते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है, इसका सोल्यूशन क्या होगा, वही सारी चीजें। तो यहाँ पे दोस्तों ये 15,000 में एक बहुत ही अच्छा वेंटिलेटर होने वाला है। कुछ वेंटिलेटर्स अवेलेबल थे लो कॉस्ट, बट वो रीयूजेबल वेंटिलेटर्स थे, लेकिन वो रीयूजेबल वेंटिलेटर्स नहीं थे। ये जो होगा वो रीयूजेबल वेंटिलेटर होगा, क्योंकि पहले जो थे, मतलब आप अगर मान लीजिए 10,000 में आपको कोई दे रहा है लेकिन सिंगल यूज है, एक दिन चलेगा, तो उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि टेक्निकली आपको वो 3 महीने में महंगा पड़ेगा। लेकिन ये एक सिंगल टाइम इन्वेस्टमेंट होगा एंड ये बेनिफिशियल उन लोगों को होगा जिनको लंबे समय तक वेंटिलेटर पे रखने की जरूरत पड़ती है। यहाँ पे दोस्तों इस तरह से ये छोटा सा वेंटिलेटर काम करेगा। अब बात करते हैं एडवांटेजेस के बारे में कि अगर ये प्रोडक्ट मार्केट में आता है तो क्या क्या एडवांटेजेस रहेंगे। सबसे पहला एडवांटेज रहेगा दोस्तों हॉस्पिटल में, क्योंकि हॉस्पिटल में होता क्या है कि उनको ज्यादा पेशेंट को रखना है, लेकिन उनको भी तो अपना कॉस्ट देखना पड़ेगा, उनके पास स्पेस तो होनी चाहिए। लेकिन अब अगर मान लीजिए किसी पेशेंट को वेंटिलेशन की जरूरत पड़ती है, तो वो उन्हें जनरल वार्ड में भी रख के वेंटिलेशन पे रख सकते हैं, क्योंकि वहां पे कोई एक्स्ट्रा सेटअप की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहला एडवांटेज तो यही है। दूसरा एडवांटेज आता है प्राइस का। 15,000 रुपए, मतलब हर एक हॉस्पिटल इसे बल्क में रखेगी, हर एक हॉस्पिटल में 100-200 वेंटिलेटर्स होंगे। तो कभी कोई भी हॉस्पिटल किसी भी पेशेंट को ऐसा नहीं कहेगी कि हमारे पास वेंटिलेटर की स्पेस नहीं है, हम आपको एकोमोडेट नहीं कर सकते। दूसरा एडवांटेज ये है। तीसरा एडवांटेज दोस्तों यहाँ पे ये है कि ये वेंटिलेटर चलाने के लिए कोई भी ट्रेन स्टाफ की जरूरत नहीं है। यहाँ पे कोई भी ट्रेन स्टाफ नहीं होगा तो भी ये वेंटिलेटर का यूज हो सकता है। तो स्पेसिफिकली अगर आप उसे घर पे यूज करने वाले हो तो आपको भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके बाद दोस्तों जो एडवांटेज आएगा वो आएगा कि आपका रनिंग कॉस्ट जो है वो बहुत बहुत कम हो जाता है। अगर नॉर्मल वेंटिलेटर है तो उसमें आप अगर ऑक्सीजन सिलेंडर्स लगाते हो तो वहां पे ऑक्सीजन सिलेंडर की कॉस्ट बहुत ज्यादा हो जाती है। मैं यहाँ पे अगर आपको बैकएंड की बात करूं तो मैं हॉस्पिटल में जब था तो हम जब ऑक्सीजन खरीदते थे तो 25 रुपए केजी पर हमें पड़ता था और हम पूरी टैंक फुल करवाते। तो हर रोज का शायद से मान लीजिए आप 20 से 25 हजार का ऑक्सीजन हम हॉस्पिटल में रिफिल करवाते थे। तो यहाँ पे कॉस्ट बहुत ज्यादा हो जाता है। प्लस वो सिलेंडर होते हैं तो सिलेंडर ट्रांसपोर्टेशन के भी चार्जेस लगते हैं। यहाँ पे कोई भी चीज नहीं है ऐसी, तो यहाँ पे प्राइस भी कम है। और अगर बात की जाए कि टेक्नोलॉजी भी बहुत सबसे ज्यादा आगे पहुंच गई है, तो अगर आपको कोई दिक्कत आएगी तो उसे रिमोट कनेक्शन से सॉल्व किया जाएगा, आप सारी एरर्स को देख पाओगे। तो ये सारे जो है इसके एडवांटेजेस है। लेकिन मुझे कुछ ऐसा लगता है कि उसके कुछ डिसएडवांटेजेस होंगे। जैसे कुछ पेशेंट्स को ऐसा होता है कि उन्हें ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है, तो उस टाइम पे क्या ये वेंटिलेटर में हम एक्सटर्नल ऑक्सीजन सप्लाई कनेक्ट कर सकते हैं? क्योंकि चीज ये है कि 5 लाख रुपए डाल के ऑक्सीजन सिलेंडर लेना वो कॉस्टली होता है, लेकिन 15,000 में वेंटिलेटर खरीद के हर रोज के 2,000 रुपए शायद से कोई अफोर्ड कर पाए। तो क्या अगर किसी पेशेंट को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है तो क्या ये वेंटिलेटर में ऑक्सीजन कनेक्ट होगा? तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे लगता है। अगर ये हो पाता है, अगर ये पॉसिबल है, तो मुझे नहीं लगता है पर्सनली कि कोई इतना ज्यादा प्रॉब्लम होगा। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम्स के बारे में डॉक्टर को थोड़ा और ज्यादा डीप में पता होगा, क्योंकि कुछ पेशेंट को कुछ पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स होते हैं, उन्हें कुछ पर्टिकुलर मोड्स पे रखना पड़ता है। तो यहाँ पे वो सारी चीजें डॉक्टर को ही ज्यादा डीप में पता होगी। लेकिन मुझे टेक्निकली ऐसा लगता है कि अगर उसमें ऑक्सीजन सप्लाई कनेक्टिविटी नहीं है तो कुछ इश्यूज आ सकते हैं, क्योंकि कुछ पेशेंट्स का FiO2 जो होता है वो कम हो जाता है, इसलिए उन्हें ज्यादा ऑक्सीजन ट्रिगर करना पड़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों बात यह है कि 15,000 में अगर ये वेंटिलेटर मिलता है तो ये कोई भी गलत चीज नहीं होने वाली है। टेक्नोलॉजी अच्छी है,
चीज अच्छी है, मेक इन इंडिया है, रीयूजेबल है, सारे प्लस पॉइंट्स ही है। तो यहाँ पे देखना ये है कि ये प्रोडक्ट को कितनी जल्दी FDA अप्रूवल मिलता है एंड कितनी जल्दी ये प्रोडक्ट जो है मार्केट में हमें देखने को मिलेगा। जैसे ही देखने को मिलेगा मैं पर्सनली उसे परचेस करूंगा, मुझे जरूरत नहीं है लेकिन मैं भी इतना एक्साइटेड हूं कि ये कैसे काम करेगा। तो बस ये वीडियो में इतना ही। आशा रखता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक जरूर से कीजिएगा, शेयर कीजिए वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, ताकि वो भी ये 15,000 रुपए के वेंटिलेटर के बारे में जान सके। दोस्तों मुझे आपकी हेल्प की जरूरत है, शेयर कीजिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, सारे सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे, ताकि ये वीडियो हर एक आदमी तक पहुंचे, हर एक आदमी को पता चले कि ऐसा कोई वेंटिलेटर मार्केट में बहुत जल्दी आने वाला है, ताकि वो अगर हॉस्पिटल के कॉस्ट में फंसे हुए हैं तो उनको भी एक आशा मिले। अगर दोस्तों आपको ऐसे ही वीडियोस देखने हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को और साथ ही दबाइए बेल आइकन को, ताकि आप आने वाले कोई भी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करो। जल्दी ही एक फ्रेश कंटेंट के साथ आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।